वॉशिंगटन पोस्ट न्यूयॉर्क टाइम्स ये अमेरिका के बहुत बड़े अखबार है और प्रतिष्ठित अखबार है इनके अंदर कुछ लिखा जाता है ना उसका कुछ मायने होते हैं उनके कुछ मायने होते हैं वाशिंगटन पोस्ट का एक अखबार का एक फोटो चला रहे हैं चिंटू मिंटू चंगू मंगू जो भी है ये कर लिया सेवन और वो फोटो दिखा रहे देख को मोदी का ट्रंप का फोटो लगा हुआ है वाशिंगटन पोस्ट के अंदर कहाँ गए कांग्रेसी कहाँ गए फलाने कहाँ गए डिमकाने तुमने उस पोस्ट फोटो को ध्यान देखा तो होगा ना चिंटू मतलब अकल नाम की चीज तुम्हारे पास है ही नहीं इंग्लिश में तुम्हारा पापा ही मार खा जाता है तुम तो खाने ही खाने हो तुम फोटो लगा के इतना वायरल करने लग रहे हो तुम एक बार उस फोटो पर तो ले लिख क्या रखा है लिखा हुआ पढ़ना बहुत जरूरी होता है बड़ी अच्छी बात है पहले पेज के ऊपर फोटो लगा रखा है उसके साइड को ऊपर कोने में पढ़ना एक बार उस पर क्या लिखा हुआ है कोने में पढ़ो ध्यान से उसके ऊपर लिखा हुआ है एडवरटाइजमेंट ये एडवरटाइजमेंट किसने दी भारत सरकार ने दी या किसने दी अब ये तो भगवान डाटा अखबार है भाई चलाना है तो उसको तो पैसे चाहिए के पैसे लेता है वो तो अखबार में फोटो लगाने के।, हम लगवा देंगे के अंदर उनको तो पैसे चाहिए उनको पैसे दे दो लगा देंगे वो लेकिन तुम रहोगे बात चिलगोजे के चिलगोजे चिल और फिर मंडिया और दलालों का कहना है क्या अब सुनो बास अमरीका जो प्रतिष्ठित अखबार है वाशिंगटन पोस्ट उसने क्या लिखा अपने लेख के अंदर पहले वो सुनो अब तुम तुम्हारे को ना तकलीफे तो होंगे तुम्हारे को फिर वो सवाल सुनाते हैं जिस सवाल के ऊपर अटक गए मोदी जी मोदी जी ऐसे अटके कि सुई आगे नहीं बढ़ पाए ना, ना अडानी वाले सवाल पे तो अटके ही अटके एक और सवाल किया गया था जो भी बड़ा अहम सवाल था लेकिन क्या हुआ वो टाइम पर टेलीप्रामीटर बंद हो गया टेलीप्रोमी मतलब कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर टेलीप्रोमीटर टेलीप्रोमीटर फैल सब कुछ फैल बोलती बंद आवाज आ रही है सुनाई दे क्या कहा समझ में नहीं आ इस टाइप पे शुरू हो जाते हैं ये

रेसिप्रोकल टैरिफ लगाने की घोषणा की थी किसके ऊपर इंडिया के ऊपर अखबार ने मोदी को पहला ऐसा विदेशी नेता बताया जिन्होंने ट्रंप के साथ व्यक्तिगत रिश्ते को बढ़ावा देने की बात की है व्यक्तिगत कोई व्यापार उसका वो वो मतलब मतलब ही ही नहीं नहीं देशों का तो कोई मतलब भी नहीं। व्यक्तिगत और तो अडानी के केस पर बोल रहे थे तो व्यक्तिगत मामला है और फिर व्यक्तिगत रिश्ते मजबूत कैसे कर रहे हो व्यक्तिगत रिश्तों पर जोर दिया और लिखा भारतीय नेता ने मेक अमेरिका ग्रेट अगेन जो था से प्रेरणा लेते हुए मेक इंडिया ग्रेट अगेन मिग गा गाना दिया अभी देखते जाओ मा गा मिग गाएंगे अखबार के अनुसार अमेरिका भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार है भारत अमेरिका से जितना खरीदता है उससे पैंतालीस अरब डॉलर अधिक निर्यात करता है ट्रंप इस अंतर को कम करना चाहते हैं और ट्रंप ने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी झूठ बोल दिया बोले भारत तो दे सौ अरब डॉलर का नुकसान हो रहा है हमारे को सो अरब डॉलर का नुकसान पूरा करो हमारा हाँ कराया साइन कराया वहां पे साइन है वह कुर्सी खींची नहीं दी वह कुर्सी नीचे से निकाल दी वह कुर्सी तुम्हारे नीचे से निकल गई पहले बता रहे हैं इस चीज का आगे जो बड़ा अखबार और लिख रहा है ना अखबार के अनुसार भारत अमेरिका को डिफेंस तेल गैस और टेक्नोलॉजी समेत कई क्षेत्रों में छूट देने पर राजी है और यह ट्रम्प प्रशासन के लिए एक जीत की तरह होगी लेकिन एक दिन पहले फ्रांस के साथ मोदी ने टेक्नोलॉजी पर दो जो समझौता किया उससे पता चलता है इस क्षेत्र में सिर्फ अमेरिका ही अकेला नहीं है फिर दोनों ना की सवारी करके ना आगे ठीक है ना हालांकि एक विश्लेषण के हवाले से अखबार ने लिखा कि ट्रंप ने एस थर्टी फाइव फाइटर जैट को लेकर जो बयान दिया वो है उनकी ओर से भरोसे का प्रदर्शन है जिसको कि कबाड़ कहते हैं लोग वो खरीदा जाएगा और नौ सौ हजार करोड़ का एक जहाज़ है और कई खरीदने पड़ेंगे वो अंदाजा लगा लेना कितने हजार करोड़ का नुकसान होगा अमरीका के एक और प्रतिष्ठित अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने लिखा भारत के प्रधानमंत्री ने सार्वजनिक रूप से ट्रंप को संतुष्ट करने की कोशिश की जबकि अमेरिकी राष्ट्रपति ने भारत पर भारी टैरिफ का दबाव डाला अखबार ने लिखा कि मोदी ने इस दौरे में विवादित मुद्दों को हावी न होने देने की पूरी कोशिश की न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक लेख में लिखा कि कुछ घंटे पहले रेसिप्रोकल टैरिफ लगाने की घोषणा करने वाले ट्रंप ने मोदी से मुलाकात की और दोनों नेताओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में एकजुटता दिखाई अखबार के अनुसार भारतीय प्रधानमंत्री ने अपना अधिकांश वक्तव्य अनुवादक के सहारे दिया अनुवादक का सहारा समझते हो टेली मुलाकात के दौरान व्हाइट हाउस में ट्रंप के टैरिफ बढ़ाने की बात फिजा में होते हुए भी बाकी नेताओं की तरह ही उन्होंने ट्रंप की मांगों को मानने की कोशिश की मान गया अखबार ने ट्रंप के चुनावी बयान के समय से उनके दाए हाथ बने मस्क ने मोदी की मुलाकात के बारे में लिखा दोनों ने तस्वीरें भी खिंचाई मस्क दुनिया के सबसे अमीर शख्स हैं और हाई स्पीड इंटरनेट सर्विस देने वाली कंपनी स्टारलिंक समेत कई कंपनियों के मालिक हैं स्टारलिंक ने भारत में प्रवेश की मंजूरी के लिए आवेदन दे रखा है जो कि मंजूर भी हो जाएगा अखबार ने लगा दोनों देशों के बीच व्यापार और अप्रवासन का लेकर हाल ही में ट्रंप के कार्यकारी आदेशों को लेकर जो तनाव था वह दोस्ती के दिखावे दिखावे की से चिप गया। की वजह वजह से से छिप छिप गया चिप गया छिपया नहीं है ट्रंप ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कर इस तनाव को और आबादी की भारत के साथ अमेरिका का व्यापार घाटा सौ अरब डॉलर का है जबकि यह बड़ा चढ़ाकर बताया गया आंकड़ा था दो हजार चौबीस का असल आंकड़ा पचास अरब डॉलर के करीब है पैंतालीस पॉइंट आठ अरब डॉलर बोल गया झूठ अरे हाँ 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 करते रहे ट्रंप ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि वो अपने कार्यकाल में भारत से टैरिफ कराने में कामयाब नहीं हो पाए लेकिन अब हम कहने जा रहे हैं कि आप जितना शुल्क लगाएंगे हम भी उतना ही लगाएंगे मुंह पे सुनाते रहे और ये ब्रह्मांड गुरु हंसते रहे ताली बजाते रहे अखबार के अनुसार भारतीय पीएम ने दो तक दोनों देशों के बीच व्यापार को पांच अरब डॉलर तक ले जाने की बात कही और इसके लिए जल्द ही दोनों देशों के बीच व्यापारिक समझौते का संकेत भी दिया अखबार ने लिखा है प्रवासियों को सैन्य विमान से भारत भेजने के मुद्दे ने भारत में काफी आक्रोश पैदा किया था जब इस मुद्दे पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में मोदी से पूछा गया तो उन्होंने इसका जवाब देने की बजाय कहा कि कोई भी देश, किसी भी देश देश किसी में वैध रूप से घुसता है तो उसे उस देश में रहने का अधिकार नहीं ट्रंप से मुलाकात से पहले एलन मस्क और उनके बच्चों से भी मिले और एक्स पर तस्वीरें पोस्ट की जो ट्रंप प्रशासन में मस्क की ताकत को दिखाता है अखबार ने लिखा पीएम मोदी के सामने जहां एलन मस्क बैठे थे वहां अमेरिकी झंडा और भारतीय झंडा था जबकि आमतौर पर एक देश के मुखिया का आवाज देता है मुखिया होता है उसी के साथ देश का झंडा लगता है अब बात करते हैं यहां पर कि वो सवाल क्या था जिसके ऊपर भाई ब्रह्मांड गुरु का सांसे फूल के ब्रह्मांड गुरु की कुछ बोल ही नहीं पाए समस्या खड़ी होगी ना ज्यादा समस्याएं खड़ी होगी वो सवाल क्या था जिसने ब्रह्मांड गुरु को फंसा दिया वो सवाल तो बहुत जरूरी हो गया ना क्योंकि उसी सवाल के ऊपर तो अट क्या हुआ था सब कुछ ठीक है strength and you will have a, um, a... In the present, you both spoke about combating Isis you you both sound very about this excited about this partnership um, upcoming and I, I was curious how much more confident are you with President Trump leading this country that there will be peace through strength and you will have a su successful partnership with the United States versus बाइडन um, uh, के ऊपर ट्रंप के ऊपर सवाल पूछा था बोल ही नहीं पाए कुछ लेकिन ट्रंप को बड़ा मजा आया जवाब देते टाइम पे ट्रंप ने जवाब दे दिया और अडाणी वाला सवाल भी ट्रंप ने ही उठवाया था इसके सामने ट्रंप ने उठवाया था जानबूझ ये दिखाने के लिए कि देखो इसका कितना वो है बोलने का कितना दम है कोई दम नहीं हवा टाइट होगी हवा खुशक होगी हवा खुशक सारी मंजूरी करे वो जो साइन करके आया ना उसकी लंका अगले महीने में लगेगी अगले महीने से लंका लगेगी वो जो साइन करके आया है खुश हो रहे हो तुम आप लोगों लो की क्या राय इसके बारे में अपनी राय रखना दोस्तों आपकी राय का इंतजार रहेगा आपकी राय बहुत महत्वपूर्ण है सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब आदम सचकाल वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाना दुण दोस्तों और विजल दीपक यूट्यूब चैनल बात सच की करेंगे हक सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेदारी आप लोगों की है गज के आखो वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह